मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, ये जानकर आपका रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मूवीज में जो घोड़े की दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस कोकोनट को इस तरीके से पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, मैं ये शर्त लगाता हूँ कि मूवीज में आपको डायनासोर से कम उसकी आवाज से ज्यादा डर लगता होगा। दरअसल ऐसा इसलिए क्योंकि साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लॉयन के दहाड़ने की आवाज और लेपर्ड की आवाज जैसे कई अलग अलग जानवरों की आवाज को इकट्ठा करके उन्हें मर्ज कर दिया जाता है और एडिटिंग के थ्रू उन्हें ज्यादा से ज्यादा डरावना बना दिया जाता है, तभी ये साउंड हमें इतनी डरावनी सुनाई देती है।